नमस्कार दोस्तों, आज से 555 की वीडियो में आपका फिर से स्वागत है। आप ऑल ओवर इंडिया से अपना कार स्टीरियो रिपेयर करवा सकते हैं। स्टीरियो रिपेयर करवाने के लिए आप उसे अच्छी तरीके से पैक करें और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमारा एड्रेस और फ़ोन नंबर है, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। आइए चलिए हमारे पास एक देखते हैं। आज हमारे पास एक कोरियर आया हुआ है हैदराबाद से, जिन्होंने DTDC से भेजा है। आप भी ऐसे ही किसी भी सेट को पैक करके हमसे रिपेयर करवा सकते हैं। चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं इसमें क्या है। आप इनकी पैकिंग देख सकते हैं, इन्होंने कितने अच्छे तरीके से पैक किया हुआ है पूरे सेट को एक बबल रैप में। ये देखिए एक टाटा जैस का सेट है। आइए चलिए इसको ऑन करते हैं, देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। आइए चलिए देखते हैं ये वाले जो सेट है इसमें क्या प्रॉब्लम है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये सेट बिल्कुल ऑन है, लेकिन इसमें ये प्रॉब्लम है स्पीकर लगाने के बाद भी। देखिए इसमें स्पीकर अभी लगा रहे हैं हम। चलिए आज देखते हैं कि हमारे पास जो हरमन का सेट आया हुआ था उसमें ये देखिए, ये आप देख सकते हैं ये हरमन का मदरबोर्ड है, जिसमें प्रॉब्लम ये थी कि इसमें साउंड नहीं थी। हरमन के सेट में ये प्रॉब्लम आती है कि इसमें साउंड नहीं आती है, लेकिन इस सेट में इन्होंने क्या करवाया था, लोकल मैकेनिक पे दिखवा के इसकी आईसी चेंज करवा दी थी और इसने दूसरी आईसी डाल दी थी। और दूसरी आईसी डालने की वजह से जो इसका मेन सिस्टम होता है वो इस ऑडियो प्रोड्यूस करना उसने बंद कर दिया था। अब जो है ये रिपेयर नहीं हो सकता, इसलिए इसमें हमने दूसरा मदरबोर्ड डाल दिया है। आइए चलिए मैं इसको आपको टेस्ट करके दिखाता हूँ। 2000 years later. ये देखिए ये वो सिस्टम है और ये मदरबोर्ड है जिसको हमने चेंज कर दिया। ये पुराना मदरबोर्ड है, इसमें हमने नया मदरबोर्ड डाल दिया है। इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि एंटीने के बिना इसमें आवाज़ ही नहीं आती।
धन्यवाद। ऐसे ही वीडियो को लाइक और कमेंट करके हमारे हौसले को बढ़ाएं और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है।